हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो स्वागत है आप सभी को मेरा चैनल पे। देख सकते हो कितना बढ़िया मेन्यू लेके आया हूँ। यहाँ पे हमारा पुलाव है, देख सकते हो। और यहाँ पे एकदम धमाकेदार जबरदस्त चिकन स्किन जो भी है, कलेजी सब है। इधर में ऑनियन, इधर में चिप्स और थोड़ा सा लिए कोल्ड ड्रिंक। और यहाँ पे हमारा थोड़ा एक्स्ट्रा ग्रेवी। तो चलो स्टार्ट करते हैं दोस्तों, बिना देरी के। चेक करते हैं भाई, ग्रेवी देखो भाई। नीचे रख देते हैं भाई इसको और लेते हैं बाइट भाई। पुलाव के साथ में क्या ही बोलूं यार भाई, सारा मूड बना दिया। आप कॉलेज को देखो भाई। वाह भाई, ठीक। ये देखो भाई, कलेजी के साथ में एक नंबर भाई। इसको क्या बोलते हैं भाई? एक नंबर। और ग्रेवी ले लेते हैं दोस्तों, बढ़िया, बहुत ही मजेदार। बढ़िया भाई। दो ठंडा में एक ठंडा कोल्ड ड्रिंक, जो भी बोलो, कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया है, मजेदार।
यहाँ पे देखो भाई, स्किन बहुत ही ज़्यादा ऑयली और बहुत ही मज़ेदार है भाई। मजा आ गया कि भाई ऑलमोस्ट फाइनली हम लोग मैंने यहीं पे ख़त्म होता है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में इसी धमाकेदार। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक से सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।